जैसे कि बारिश शुरू होने वाली है, आंधी आ गई है। गाड़ी जैसे कि इस वक्त बारिश शुरू हो गई है, बहुत तेज काले बादल आ गए, तो कनियाँ स्टार्ट हो गई हैं। तो भाई जैसे कि मेरे यहाँ पर तोते हैं, चल झूठा, बहुत तेज बारिश शुरू हो गई है, बहुत तेज। मेरे परिंदे वगैरह इसमें हुए हैं। हेलो, सारे सहमे हुए हैं, मौसम अच्छा हो गया है। ये भी चाहतियाँ मार गया ये। इस वक्त आप देख सकते हैं बहुत ही खराब मौसम है। जैसे कि मुझे लग रहा है ओले पड़ जाने हैं, तो आप देखते हैं कैमरा थोड़ा सा साफ कर। तो गाइस इस वक्त साइड पे हो जाते हैं। ओए मुझे लगता है कि हमें इस वक्त अंदर जाना चाहिए, क्योंकि बारिश बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो गई है। तो अंदर चलते हैं, और अगर ओले पड़ गए तो वो भी आपको सीन दिखाते हैं। 1 hour later. तो गाइस जैसे कि इस वक्त हमारे घर का दरख्त भी टूट गया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। तो गाइस इस वक्त बहुत सख्त ओले पड़े हैं। कंट्रोल कंट्रोल। Approximately 10 hours later. तो गाइस जैसे कि इस वक्त बारिश ख़त्म हो चुकी है, देखें क्लियर मौसम हो चुका है, बादल वो चले गए हैं, अभी भी हैं पर बारिश रुकी है। तो ये देखें गार्डन का हाल क्या हो गया, सारे पौधे टेढ़े मेढ़े हो गए हैं। तो बाहर भी बहुत पानी खड़ा हुआ है। तो मेरे बाहर बड़े भी लंबे डायबिट थे, तो वो सारे गीले हो गए थे, तो मैं फिर उनको अंदर ले आया हूँ। इनको ठंड लग रही थी तो इनके नीचे एक चादर भी डाल दी है। तो ये देखें हुमड़े। तो आपको एक बार मैं अपनी मुर्गी भी दिखा देता हूँ। ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर व्लॉग अच्छा लगा हुआ तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब के लिए अल्लाह हाफिज़।